ठीक है आदिर भाई, क्या कर रहे हो आप? अस्सलाम वालेकुम भाई, इधर आओ। इस तरफ से हम आपको दिखाता हूँ। इसका ना बैरिंग आवाज़ कर रहा है। ये ऐसा होता है, सबसे पहले आपने इसका नट खोलना है, फिर आपने इसका ये हटाना, फिर इसके अंदर एक वाशर होगी, ठीक है, ये थी वाशर, क्या वो वाशर होगा। उसके बाद ये आपने रख देना है इधर, फिर ये वाला लॉक निकालना है आपने, जो कि मैंने निकाल लिया, मैं फिर भी दिखा रहा हूँ। ये लॉक निकालना है, फिर आपने निकालनी है पुली। अब आवाज़ देखो, ये वाला बेरिंग कर रहा है, ये वाला बेरिंग होगा रिप्लेस, ये उसको रिप्लेस करेंगे।